Hello everyone. In this video, we are going to start a new topic which is related to I can say paper 2 UPSC in the health and also paper 3 in the digital India, digital mission. That is Ayushman Bharat Digital Mission. In this video, we will see actually what is Ayushman Bharat Digital Mission and what is the component of this Ayushman Bharat Digital Mission and how it will work. So let's start. I am Anil Kumar Tiwari and you are watching in the platform of Think Beyond Noise. Clear? Okay, let's move. The news, what is the news? Yeah, samachar kya hai? It is the 27 today. Prime Minister was launched, Prime Minister 27 September 2021 launched Ayushman Bharat Digital Mission, in short called the ABDM. ABDM, Ayushman Bharat Digital Mission. Ayushman Bharat, you know very well what is the Ayushman Bharat, PMGY. In the last we will see what is the Ayushman Bharat, that is the flashback and background section. So this is the pilot project. Pilot project Ayushman Bharat Digital Mission was announced by the Prime Minister, and it was the background of this. It was actually announced in the 15 August last year, means 15 August 2020, Lal Kila se. Pradhan Mantri ji ne announce kiya tha ki that the Ayushman Bharat Digital Mission hum launch karenge. You know that in the pandemic era, that is the pandemic, that is 20 and also somehow 20, half of the 21, digital is the very much in the news. That is the digital India, all the student dekh rahe hain, abhi sari student online padh rahe hain, har cheez digital ho rahi hai. Even hospital wagera mein doctor bhi digital dekh rahe hain. Even aap number bhi lagayenge kisi doctor ko to dekhenge physical aur digital, physical aur video. That is the digitally whole world transformed into the physical to digital. That is the new transformation after the pandemic. That's why the Prime Minister Narendra Modi launched the Ayushman Bharat Digital Mission. What is the Ayushman Bharat Digital Mission? Actually, this mission was not started in the entire state, entire country and the across state. Only is the pilot basis, that is check karne ke liye ki 6 union territory mein pehle shuru karte hain, dekhte hain kya outcome hota hai, kya hindrance hoti hai, usko sudhar karke dheere dheere pure country mein hum lagu kar denge. This is the main motto of pilot project. That's why I call the pilot project, not whole country. पूरे देश में लागू नहीं होगा, बस एक पायलट प्रोजेक्ट सिक्स इंडियन टेरिटरी में लागू होगा. उसके बाद देखेंगे कि उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, देन धीरे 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 सारे देश में लागू हो जाएंगे. एक्चुअली ये होता क्या है, अबाउट द मिशन, मिशन के बारे में थोड़ा सा देखते हैं. जैसे ये आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, Ayushman Bharat, you know very well, it is related to the Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. It is related to the medical, it is related to the health. That's why a unique health ID, pure every citizen ko banaya jayega, would to provide the reliable data, that is ensuring saving for the patient. Suppose kijiye ki aap is hospital mein kabhi ja rahe, maan lijiye ki aapko dengue hua hai ya malaria hua hai, aapne test karaya, aapko jo bhi report aaya, koi agar chronic disease hai uski bhi report aayi, to agar उस रिपोर्ट को फिजिकली हम लोग रख देते हैं घर में, लेकिन कई बार होते हैं कि कुछ दिन के बाद अगर हम जाते हैं तो रिपोर्ट फिर मुझे टेस्ट करानी पड़ती है कि खो गया रिपोर्ट, कहीं भूल गया. तो इस तरह का एक डिजिटली रिपोजिटरी बनेगा हर किसी का, कि जिसमें सारे हेल्थ डाटा स्टोर रहेंगे, कितना ब्लड ग्रुप है, कौन सा ब्लड है, कौन सी क्रोनिक डिजीज है, कभी कौन सा डिजीज कितना दिन पहले हुआ था, क्या प्रॉब्लम है. उस तरह का एक डिजिटल हेल्थ आईडी कार्ड बनेगी थ्रू दिस मिशन. Means every citizens have this type of the card repository including all health related data, जो भी reliable data है. अब इससे क्या होगा कि treatment में, better treatment में time बचत होगी, जैसे better treatment and ensuring saving for the patient, time बचत होगी, फिर test नहीं कराने पड़ेंगे, doctor को भी सुविधा होगी कि तुरंत इलाज करेंगे और अच्छा इलाज करेंगे, उनके पास सारी data available होगी, और जो भी health record है वो डिजिटली प्रोटेक्टेड होगा.
डिजिटली प्रोटेक्टेड होगा। जैसे अभी हम लोग देखते हैं ना, बहुत सारी चीज़ें डिजिटली प्रोटेक्टेड होती है, किसी में डाल देते हैं तो डिजिटली, जैसे अभी आपने देखा होगा डिजी लॉकर, उसमें डिजिटली प्रोटेक्टेड होते हैं सारी डॉक्यूमेंट, तो प्रोटेक्टेड होगी। एंड इससे बहुत सारा बेनिफिट होगा पुअर को, मिडिल क्लास को, और विल बेनिफिट द मोस्ट ऑफ दिस मिशन। इसलिए चूंकि पुअर लोग बार बार टेस्ट कराएं, अगर एक बार मलेरिया हो गया, एक बार कोई ऐसी डिजीज हो गई, अब हम जा रहे हैं तो बार बार टेस्ट करा रहे हैं, एक साल के बाद हो गया रिपोर्ट तो फिर टेस्ट करा रहे हैं, तो टाइम बचत होगा। तो यह डिजिटल हेल्थ आईडी का मेन पर्पस यही है। क्लियर दिस मिशन के बारे में? इन ब्रीफ इन शॉर्ट वी हैव डिस्कस्ड ऑल थिंग्स रिलेटेड टू दिस मिशन, दिस आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, इन शॉर्ट कॉल्ड ABDM। क्लियर? नाउ तो आप देखेंगे व्हाट इज द की कंपोनेंट ऑफ, एक कैसे काम करेगा। ठीक है, ये आयुष्मान भारत का की कंपोनेंट, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का, वो क्या होगा? एक यूनिक हेल्थ आईडी फॉर एवरी सिटीजन्स बनेगा, और उसमें हेल्थ अकाउंट होगा, जिस तरह हमारे बैंक में अकाउंट होते हैं ना, उस तरह एक हेल्थ अकाउंट बनेगा। जिस तरह बैंक में हम देखते हैं, लॉगिन करते हैं तो पता चलता है कितने पैसे हैं, कब ट्रांजेक्शन किए, कब चेक काटे, कैसे, उसी तरह हेल्थ अकाउंट में सारी चीज़ें होगी। देखिए कितनी अच्छी चीज़ें हैं, सारी चीज़ें होगी, कब आपको कौन सी बीमारी हो गया, कौन सा ब्लड ग्रुप है, किस रिपोर्ट में क्या आया, तो ये सारी हेल्थ अकाउंट बनेगा। एक पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड होगा जो लिंक्ड एंड व्यू विद द हेल्प ऑफ द मोबाइल एप्लीकेशन। मोबाइल, जिस तरह सारी बैंक अभी UPI से कैसे ट्रांसफर करते हैं, तो उस तरह सारी मोबाइल एप्लीकेशन पर ये काम करेगा। और इसका जो कुछ ऐसी संस्था बनाई जा रही है जिसको देख रेख करेंगे, जैसे फर्स्ट संस्था का नाम है, अब याद रखेंगे, हेल्थ केयर प्रोफेशनल रजिस्ट्री एंड हेल्थ केयर फैसिलिटी रजिस्ट्रीज HFR एंड HPR, ये एक्ट करेंगे रिपोजिटरी ऑफ हेल्थ केयर। ये सारी को रखवारी करेंगे, रिपोजिटरी एक जगह रखेंगे सारी हेल्थ रिकॉर्ड को, बोथ मॉडर्न एंड ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ मेडिसिन। मॉडर्न मीन्स एलोपैथिक, ट्रेडिशनल हमारी यूनानी हो गए, आयुष हो गए, आयुर्वेद हो गए, आयुर्वेद ये सारी चीज़ें। और इससे क्या होगा कि जो डॉक्टर को भी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस फॉर डॉक्टर, इनको भी बिजनेस करने में, इनको भी चेक करने में ज़्यादा सुविधा होगी। दैट्स वाई हॉस्पिटल एंड हेल्थ केयर सर्विस प्रोवाइडर को भी अच्छा होगा। तो ये की कंपोनेंट है ये, क्या बोलते हैं, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन का। क्लियर? अब हम लोग थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं कि आयुष्मान भारत क्या है। एक्चुअली आयुष्मान भारत का फुल पूरा नाम है आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, मींस आयुष्मान भारत ABPMJAY। आयुष्मान भारत का पूरा नाम है आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना स्कीम, और यह दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ केयर स्कीम, इट इज द बिगेस्ट हेल्थ केयर स्कीम इन द वर्ल्ड राइट नाउ। और इसमें क्या होता है, एक इंश्योरेंस दिए जाते हैं, जो पुअर फैमिली है उनकी भी एक क्राइटेरिया होती है, उसके अनुसार इसको इंश्योरेंस दिया जाता है, 5 लाख पर फैमिली इंश्योरेंस दिया जाता है। कोरोना में बहुत लोगों का इंश्योरेंस में, ये बहुत अच्छी योजना है और ये स्कीम जो है बहुत अच्छी, अगर इसको सही से इम्प्लीमेंट हो जाया जाए, डिजिटली प्रोटेक्टेड डाटा हो जाए, तो यह स्कीम बहुत अच्छी होगी। एक तरह का गरीबों, मीडियम तबके के लोगों के लिए बहुत अच्छी स्कीम है यह आयुष्मान भारत डिजिटल हेल्थ स्कीम। क्लियर? So it's all about the scheme. If you like this video, then you share कीजिए, like कीजिए, that's ताकि motivate करे मुझे next video बनाने में और video बनाने में। Clear? Okay, thank you very much and have a